कमी क्रोधी चातुरी बाजी गर्भ काम निंदा करते जन्म शरण कबहू ना सिमरियो राम किस रूप नहीं किस जात नहीं कस ढंग ना मेरा क्या मुँह लै बोलै गुण विहून नाम जपया ना तेरा बेशुमार अथाह अगणत अतुल ज्यों बुलावो त्यों नानक दास बोलै ज्यों बुलावो त्यों नानक दास बोलै श्री हर कृष्ण ते आइए श्री हर कृष्ण ते आइए श्री हर श्री हर कृष्ण ते आइए श्री हर कृष्ण ते आइए जिस डिठै सब दुख जाए जिस डिठै सब दुख जाए जिस जिस डिठै सब दुख जाए जिस डिठै सब दुख जाए तेग बहादुर सिमरियां तेग बहादुर सिमरियां तेग बहादुर सिमरियां तेग बहादुर सिमरियां कर नौन दयावै ताए कर नौन दयावै ताए कर श्री हर कृष्ण ते आइए श्री हर कृष्ण ते आइए बाला प्रीतम श्री गुरु हरकृष्ण महाराज जी का आप संगतां आगमन पुरब मना रहे हो। श्री गुरु नानक साहब जी की गद्दी दे 8वें वारस बाला प्रीतम श्री गुरु हरकृष्ण महाराज गुरु हर राय महाराज जी दे छोटे लखते जिक्र सन। मैं श्रीमान भाई गुरदास साहब जी का एक बचन पढ़िया, उन्हां दा कवित है बरखा संजोग मुक्तहल ओरा प्रगास। जदों एक नक्षत्र है स्वांती नक्षत्र, स्वांती नक्षत्र समय जदों बरखा हुंदी है, ये हिंदू मैथोलॉजी का फेथ है, विश्वास है कि स्वांती नक्षत्र समय जदों बरखा हुंदी है उदों ओड़े पैंदे ने, गड़े पैंदे ने, ते उस नक्षत्र विच ही ओड़ियां दे नाल कोई कोई मोती भी धरती ते डिगदा है। भाई साहब आखदे नक्षत्र एक ते ओड़ा ते मोती इको जगह तो आए ने,
ਵਰਖਾ ਸੰਯੋਗ ਮੁਕਤਾਹਲ ਓਰਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ ਉਹ ਬੇਕਾਰੀ ਕਹਾਵੀ। ਇੱਕੋ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ, ਇੱਕੇ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਡਿੱਗੇ ਨੇ। ਨਛੱਤਰ ਇੱਕ ਹੈ ਪਰ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਅੰਤਰ ਬੜਾ ਚ ਹੈ। ਕਿਸਾਨ ਦੀ ਫਸਲ ਪੱਕੀ ਸੀ ਤਾਂ ਜਦ ਪੱਕੀ ਫਸਲ 'ਤੇ ਓੜੇ ਪਏ ਗੜੇ ਪਏ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਓੜਿਆਂ ਨੇ ਗੜਿਆਂ ਨੇ ਪੱਕੀ ਫਸਲ ਨੂੰ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਨਬੂਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਫਸਲ ਨੇ ਜੋ ਦੇਣਾ ਸੀ, ਫਸਲ ਕੋਲ ਜੋ ਮਿਲਣਾ ਸੀ ਉਹ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਆਖਦੇ ਨੇ ਉਸੇ ਨਛੱਤਰ ਵਿੱਚ ਉਸੇ ਕਿਸਾਨ ਦੀ ਖੇਤੀ 'ਤੇ ਇੱਕ ਮੋਤੀ ਡਿੱਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਉਸ ਮੋਤੀ ਨੂੰ ਚਮਕਦੇ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਤਾਂ ਕਿਸਾਨ ਕੋਲ ਗਿਆ। ਸ਼੍ਰੀਮਾਨ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਬਚਨ ਹੈ, ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ ਉਹ ਬੇਕਾਰੀ ਕਹਾਵੀ। ਇੱਕ ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੋਤੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਗੜਾ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਆਉਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਇੱਕ ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ ਹੈ ਇੱਕ ਬੇਕਾਰੀ ਹੈ। ਓਰਾ ਬਰਖਤ ਜੈਸੇ ਧਾਨ ਪਾਨ ਕੋ ਵਿਨਾਸ਼, ਓੜੇ ਡਿੱਗੇ ਗੜੇ ਪਏ ਅਤੇ ਪੱਕੀ ਹੋਈ ਫਸਲ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਿਨਾਸ਼ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਤਬਾਹ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਓੜਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸੇ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਡਿੱਗਿਆ ਸੀ ਮੋਤੀ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਆਖਦੇ ਜਦੋਂ ਕਿਸਾਨ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਮੋਤੀ 'ਤੇ ਪਈ ਅਤੇ ਚਮਕਦੇ ਹੋਏ ਮੋਤੀ ਨੂੰ ਕਿਸਾਨ ਨੇ ਚੁੱਕਿਆ ਅਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਕੋਲ ਲੈ ਗਿਆ। ਆਖਣ ਲੱਗਾ ਓੜਿਆਂ ਨੇ ਫਸਲ 'ਤੇ ਤਬਾਹ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਆ, ਪਰ ਇੱਕ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹਾ ਮੋਤੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਓੜਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਡਿੱਗਾ, ਮੇਰੀ ਫਸਲ ਵਿੱਚ ਡਿੱਗਾ, ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਸ਼੍ਰੀਮਾਨ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਆਉਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਓੜਾ ਡਿੱਗਿਆ, ਉਹਨੇ ਬਰਬਾਦੀ ਕੀਤੀ। ਅਤੇ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ, ਬਰਬਾਦੀ ਕਰਨ ਦੀ ਸੋਚ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਆਪ ਵੀ ਦੇਖਦਿਆਂ ਦੇਖਦਿਆਂ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਗਿਆ। ਓੜਾ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਦੇਰ ਟਿਕਦਾ, ਓੜਾ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਦੇਰ ਰਹਿੰਦਾ? ਓੜਾ ਬਰਬਾਦੀ ਦੀ ਸੋਚ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੋਤੀ ਬਰਬਾਦੀ ਦੀ ਸੋਚ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਇਸੇ ਲਈ ਮੋਤੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਮੁਕਟ ਵਿੱਚ ਜੜਿਆ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸ਼੍ਰੀਮਾਨ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕਵਿਤ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨਾ, ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ 'ਤੇ ਇੱਕ ਕਵਿਤ ਪੂਰਾ ਢੁੱਕਦਾ। ਇੱਕ ਮਾਂ ਦੇ ਬੇਟੇ, ਇੱਕ ਪਿਤਾ ਦੇ ਬੇਟੇ, ਦੋਨੋਂ ਨੇ ਬਾਲਾ ਪ੍ਰੀਤਮ ਅਤੇ ਬਾਬਾ ਰਾਮ ਰਾਏ। ਮੈਂ ਸ਼੍ਰੀਮਾਨ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਚਨਾਂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੋਰ ਬਚਨ ਪੜ੍ਹਿਆ। ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਆਖਦੇ ਨੇ, ਜੈਸੇ ਤਾਰੋ ਤਾਰੀ ਇੱਕ ਲੋਸ਼ਟ ਸਿੰਘ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏ, ਜਿਵੇਂ ਤਾਲਾ ਅਤੇ ਕੁੰਜੀ ਇੱਕੋ ਲੋਹੇ ਤੋਂ ਬਣਦੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਮਿਸਤਰੀ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਇੱਕ ਲੋਹੇ ਤੋਂ ਬਣੇ, ਅਤੇ ਹੈਰਾਨੀ ਦੀ ਗੱਲ ਆਏ ਵੀ ਇੱਕੋ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ। ਇੱਕ ਮਿਸਤਰੀ, ਇੱਕ ਲੋਹਾ, ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਇੱਕ, ਆਏ ਵੀ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ। ਅਤੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਆਖਦੇ, ਤਾਲਾ ਵੱਡਾ ਬੰਧਨ ਪਾਉਂਦਾ ਜੇ ਅਤੇ ਛੋਟੀ ਜੀ ਤਾਲੀ ਬੰਧਨ ਖੋਲਦੀ ਜੇ। ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰ ਰਾਏ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਵੱਡੇ ਪੁੱਤਰ ਬੰਧਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪੈ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਵੀ ਅੱਜ ਬੰਧਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਰਾਮ ਰਾਈਆਂ ਨਾਲ ਮਿਲਾਪ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਅਤੇ ਛੋਟੇ ਪੁੱਤਰ ਜੀ ਬੰਧਨ ਖੋਲਦੇ ਨੇ। ਬਾਲਾ ਪ੍ਰੀਤਮ ਦੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਝ ਸਾਖੀਆਂ ਜੋ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਬੜੀ ਵਾਰ ਸੁਣੀ। ਸਾਖੀ ਕਰਤਾ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਿਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਮਹਾਰਾਜ, ਗੁਰੂ ਹਰ ਰਾਏ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਅੰਦਰ ਕਾਬਲ ਕੀ ਸੰਗਤ ਆਈ, ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ। ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰ ਰਾਏ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸਭ ਨੂੰ ਨਿਵਾਜਿਆ,
ते काबल की संगत ने गुरु हर राय महाराज ते एक सवाल किया। कह लगे हजूर तुहाडे दो लख ते जिक्र ने, दो सपुत्र ने, किरपा करके दसो भी दोनों पुत्रां विच्चों प्यारा किहड़ा है। मैं एक बेनती करा, दुनियावी मां बाप भी होण ते उन्हां नूं एक पुत प्यारा हुंदा छे। मैं भाई गुरदास साहब जी दे बचन पढ़े, अज मैं सीसगंज भी वेद कथा सी, मैं बेनती करके आया। भाई गुरदास साहब आखदे ने, जैसे एक जननी के होत है अनेक सुत, एक मां दे कई पुत्र ने, पर मां दी अटैचमेंट, मां दा सब तो वद प्यार पता किहदे नाल हुंदा है? जेड़ा गोद वाला हुंदा। जैसे एक जननी के होत है अनेक सुत, सब ही मैं अधिक प्यारो सुत गोद को, जेड़ा मां दी गोद विच है ना, ओ मां नू बहुत प्यारा जी, बहुत प्यारा जी। सियाने सुत जेड़े पुत वड्डे हो गए ना, सियाने सुत बणज बिहार के बिथार बिखै, जेड़े सियाने पुत ने ओ ते कारोबारां दे माया दे वादे विच लगे हुए ने। ते जेड़ा गोद वाला है, गोद में अचेत हेत, भाई साहब आखते गोद वाले दा केवल मां नाल प्यार है, और दौलत दे पिछे नहीं दौड़दा। ते तुहाडा की ख्याल है, जेड़ा बच्चा गोद विच है मां भुखा मार दिंदी है, बिना मंगिया ओदियां लोड़ां नहीं पूरियां करदी? भाई साहब आखते गोद में अचेत हेत संपे ना सहोद को, वो माया इकट्ठी करन दे चक्करां विच नहीं पिया। ते जेड़ा गोद वाला बच्चा है ना, भाई गुरदास साहब जी दे बचन ने, मां ने दुध पिलाया, अपने लखते जिक्र दा मूंड पलोसिया, जद वेख्या मेरा लाल, मेरा सपुत्र सौ गया, ते सहजे जे उसनू चुक के, मखमल दा गद्दा सी पंगूड़े दे विच, ते उहदे ते लटा दिता। जद पंगूड़े ते लटाया ना, ते भाई साहब आखदे ने, पलले नू पंगूड़े नू भी झूठा दिता कि मेरा गोद वाला सुख दी नींद सुता रहे। भाई साहब आखदे घर दे काम विच मां लग गए। इहदा जिक्र गुरु ग्रंथ साहब जी ने कई जगह ते कीता है। ते जद पलने विच पुत्र सुता सी, अचानक पुत्र दी नींद खुली, पुत्र ने चीक मारी, पुत्र रोया, मां ने सारे कार्ज छड़ के अपने गोद वाले बच्चे नूं गले दे नाल लगाया, ते फिर उन्हूं दुध पिलाना शुरू कर दिता। पुत्र ते सारे पुत्र ही है, पर जिहड़ा गोद वाला वधीक प्यारा है। ते याद रखियो, जिहड़ा गोद वाला पुत्र हुंदा है, मां उहदा दुख बर्दाश्त नहीं कर सकती। अरे सिख ते सारे सिख ही है, जिहड़ा गुरु की गोद विच बैठा है गुरु नूं वधीक प्यारा है। मैं अगला कवित भाई गुरदास साहब दा पढ़िया, कह लगे जिहड़ा गोद वाला हुंदा है ना, करत ना इच्छा। गोद वाले ने कदी कोई इच्छा कीती कि मां मैनूं इहो जिहा कपड़ा दे दे, एहो जिहा खाना खवा दे? ते जे गोद वाला इच्छा नहीं करदा, ते मां ओदी इच्छा पूरी नहीं करदी? करत ना इच्छा। मैं थोड़ा जिहा विषय तो दूर जाके बेनती करां, जेड़ा परमात्मा बिना मंगिया शरीर दे सकदा ना, अरे जेड़ा परमात्मा बिना मंगिया मंगण वाली जुबान दे सकदा, जुबान मंग के लई है। जेड़ा वाहिगुरु बिना मंगिया मंगण वाली जुबान दे सकदा, प्यारिया उस वाहिगुरु दे कोलो कुछ मंगेगा ते तेनू क्यों नहीं मिलेगा? वह ते बिना मंगिया दिंदा है। भाई साहब आखदे जिवें गोद वाले बच्चे दा मां ख्याल रखदी है, प्रशादा पानी बना के आवाजा मार मार के छकाउंदी, जेडे गुरु दी गोद विच बैठे हुंदे ने, गुरु ते आप उन्हां नूं जा के उन्हां दीआं झोलियां भर दिंदा है। संगत ने सवाल किया,
भी तुहानू दोनों पुत्रां विचों प्यारा किहड़ा। तो गुरु हर राय महाराज कहन लगे काबिल की संगत कुछ गल्लां जिहड़ियां ना प्रैक्टिकल शोभदियां ने, प्रैक्टिकल मैं अपने श्री मुख तो कह दवां कि दोनों विचों अमका प्यारा ये गल फबनी नहीं। तो जिहड़ी गल प्रैक्टिकल हुंदी है ना उहदा प्रभाव ज़्यादा होता है। श्री गुरु हर राय महाराज कहन लगे काबिल की संगत इस वक्त साढ़े दोनों लखते जिक्र नौ निहाल दो पीढ़िया ते दो कमरियां विच बैठे हुए बाणी पढ़ रहे हैं। आ लो दो सुइयां ते जिस पीढ़िया ते बैठ के साढ़े नौ निहाल जी पाठ कर रहे हैं उन्हां पीढ़िया के अंदर इन्हां सुइयां नूं खुबोयो तुहानूं पता चल जाएगा कि सानूं प्यारा पुत्र किहड़ा है। काबिल की संगत गई पहला बाबा राम राय जी के स्थान ते गए जिथे बाबा जी इबादत कर रहे सन, मैडिटेशन में सन, बाणी पढ़ रहे सन। जो संगत दे आउण दी आवाज सुनी ना, पैरां दी आहट सुनी ते जिहड़ा थोड़ा बहुता ढिल्लापन सी उहदे विच वी एकाग्रता आ गई। कई बार साडी बंदगी केवल दिखावा हुंदी, दिखावा हुंदी, और अज दिखावा बहुत हो गया। बाबा राम राय जी अलर्ट हो गए भी कोई आया है। अगर किसे दे आउण नाल साडी इबादत अंदर जां सिमरन अंदर तब्दीली आए तो समझ लेना कि अजे बंदगी किसे ते आधारित है। बाबा राम राय जी अलर्ट होए, संगत सिख संगत ने गुरु पुत्र जान के नमस्कार कीती ते सहजे जे जद उन्हां दे पावे विच सुई खुबोई। साखी करता लिखदे ने ऐसा रवायतक इतिहास है कि सुई खुबी नहीं सुई टुट गई। बाला प्रीतम जी दे सच्ची सरकार जी दे कमरे विच संगत आई, सुई ओही है। गुरु पुत्र दोनों गुरु पुत्र ने जद बाला प्रीतम जी दे पलंग दे पावे अंदर पीड़े दे पावे अंदर सुई खुबोई ते सुई अंदर इवें लंघ गई। प्रिंसीपल सतबीर सिंह साहब लिखते ने जिमें मानो मखमल के गद्दे विच सुई खुबी होवे, लकड़ भी हरी। संगतां वापस आईयां, श्री गुरु हर राय महाराज कह लगे तुहाडे प्रश्न का उत्तर मिल गया, तुहाडे प्रश्न का जवाब मिल गया। कह लगे हजूर बाबा राम राय दे पावे ने सुई तोड़ दिती ते हर कृष्ण जी दे पावे अंदर सुई मखमल दे गद्दे दी तरह चले गई। श्री गुरु हर राय महाराज कह लगे आउण वाला जमाना वेखेगा, जमाने दी अख वेखेगी कि जिस पीड़े ते पुत्र हर कृष्ण जी बैठे ने वो पीड़े दे पावे भी हरे हो गए। आने वाला समा वेखेगा ये पुत्र जी जिस दे सीस ते हाथ रखदिया करनगे वो हरिया भरिया हो गया करेगा। अज इन्हें सुई तोड़ी है, आने वाले समय अंदर इस पुत्र ने पता नहीं कितनिया के दिल तोड़ने। समा गुजरदा गया, बाबा राम राय दिल्ली आके उन्हें दिल्ली की सरकारी सरप्रस्ती कबूल कर ली। मैं बेनती करा दिल्ली सिखा नाल बड़े जुल्म कर दी आई है। दिल्ली ने गुरु साहबाना के खिलाफ बड़े षडयंत्र रचे ने।
एक षडयंत्र दा हिस्सा सी कि बाबा राम राय औरंगजेब दी गुलामी कबूल किया। श्री गुरु नानक बाबा जी दी पावन बाणी दी तुक तब्दील कर दिती, केवल अपना असर रसूख कायम रखन लई गुरु हर राय महाराज जी दे ज्योति जोत समामने दा वेला आया। गुरु हर राय महाराज दूर अंधे सतगुरु जी ने अपने वड्डे पुत्र नूं ते इन्नी गल कह दित्ती सी, परत के साडे मुख ना लगे, साडे वल ना आए। ते बाबा राम राय नूं औरंगजेब ने देहरादून दे इलाके विच वड्डी सारी जगीर दे के नवाज दिता, जेड़े सिक्खी नूं सिद्धांत नूं गुरु फिलोसफी नूं त्याग दिंदे ने, दिल्ली उन्हां नूं बड़ा नवाज दी च है। ते जेड़े सिद्धांत ते पक्के रहिंदे ने, दिल्ली उन्हां नूं चीर भी दिंदी जे, दिल्ली उन्हां नूं देग विच उबाल भी दिंदी जे। जेड़े सिद्धांत तो टुट जाण उन्हां नूं दिल्ली जगीरां दे के नवाज भी दिंदी जे। पर इतिहास उन्हां दा विचारिया जांदा है जेड़े अपने सिद्धांत तो कुर्बान हुंदे ने। अज भी भाई मती दास साहब जी का स्थान जाके देखो, किन्नी देर बाबा राम राय दिल्ली रे, कोई स्थान है किते कोई है? और कई महीने बाबा राम राय ने ऐ जरा गुरुद्वारा मजनू का टिल्ला इत्थे सब टिकाणा रखिया, पर किते कोई नामो निशान है? अगर नामो निशान है तो अज भी बाला प्रीतम दा सारी दुनिया अंदर लोग बंगला साहब नू रोज उठ के झुकदे ने, बाला प्रीतम दे अमृत नू पी के अपने आप नू वडभागे समझदे ने। याद रखियो, जेड़े वक्ती तौर ते विक जांदे ने ओ मिट जांदे ने, जेड़े मिटदे नहीं जमाना उन्हां दी रहिंदी दुनिया तक पूजा करदा है। बाला प्रीतम गुरियाई ते सुशोभित होए ते बाबे राम राय नूं ए गवारा नहीं सी कि मेरा छोटा भराता, मेरा छोटा वीर बाबे नानक दी गद्दी दा वारस बने। एक हजूर जी दी उम्र बाला वाली सी, और याद रखियो उम्र दे नाल कदी बंदा सियाणा नहीं जे हुंदा, सियाणप उम्र विच नहीं हुंदी, सियाणप ते अकल विच हुंदी है। और जिस सियाणप नाल, जिस दूर अंदेसी नाल बाला प्रीतम ने अपने तीन वरियां दा काल गुरियाई दा बतीत कीता, वो एक चानन मुनारा सी दुनिया दे वास्ते। राम राय ने शिकायत कीती कि अधिकारी मैं हाँ, पर मेरे छोटे भराता नूं जेड़े अजे बाल अवस्था विच ने, उन्हां नूं पिता जी ने मेरे नाल ईरखा करदिआं होइआं तख्त ते असीन कर दित्ता। एक मैं बेनती करां, गुरु ग्रंथ साहिब जी दी बाणी दे विच एक बचन है गुरियाई दी मुतलक, इह सेवा नाल नहीं जे मिलदी, सेवा पैमाना नहीं है। फलाने ने सेवा कीती ते गुरियाई मिल गई, सेवा ते बड़िया ने कीती, सिमरन ते बड़िया ने कीता। श्री गुरु ग्रंथ साहब ने गुरियाई मिलदा जो पैमाना दसिया, वो ए दसिया हर गुरै पाणा दी वडियाई, हर गुरै पाणा हरि ते गुरु दी रजा है, जिन्नू गुरु नवाज दे। हर गुरै पाणा दी वडियाई तुर लिखिया लेख, ए तुर दरगाह दा लेख लिखिया हुंदा है, लिखिया लेख रजाए जियो। ते भाई सुंदर जी आखदे ने, ए तुर दरगाह दा लेख लिखिया सी पी बाबे नानक दी गद्दी दे वारस भाई जेठा जी ने बनना ते गुरु रामदास है बनना। हर गुरै पाणा दी वडियाई
तुर लिखिया लेख रजाए जियो, कह सुंदर सुनो संतो सब जगत पैरी पाए जियो। जे रब दा लेख है गुरियाई, ये लेख गुरु हर कृष्ण साहब जी दा रब दे घरों लिखिया होया। बाला प्रीतम नू गुरियाई ते बिठा के हजूर ब्रह्मलीन हो गए, ज्योति जोत समा गए। इधर राजा जय सिंह दे राही, मैं बिल्कुल संखेप बेनती कर लगा, राजा जय सिंह दे राही औरंगजेब बाला प्रीतम जी नू दिल्ली बुलाउंदे ने। जो दिल्ली बुलाउण दा चिट्ठी पत्र गुरु किया संगतां तक, गुरु जी तक पहुंचया, ते गुरु किया संगतां अंदर एक बार हलचल मच गए। गुरु किया संगतां परस्पर विचार कर लगती, क्योंकि दिल्ली ने पहला गुरु हरगोबिंद साहब नू बुलाया ते ग्वालियर दे किले विच कैद कर दिता। दिल्ली ने फिर बाबा राम राय बुलाए, वो बदल के रख देते। संगतां सोच दिया ने बाला प्रीतम ने ना जाने औरंगजेब दे मन में की विचारां चल रहीआं ने। ए बाबे क्या दा बाबर के विरोध ते कर दे आए ने, जे बाला प्रीतम दिल्ली चले गए ते कोई अनसुखावी घटना ना वापर जाए। आखिर बाला प्रीतम दा खुद दा फैसला सी, असी दिल्ली जावांगे, दिल्ली नूं जाण दी तैयारी होई। बाला प्रीतम जी ने कीरतपुर छड्या, संगतां हजूर जी नूं विद्या करनाईआं, ते मुखी सिखां ने बेनती कीती, बाला प्रीतम जी दिल्ली बहुती देर ना लायो, दिल्ली तो जल्दी वापस आ जाओ। इत्थे भाई संतोख सिंह साहब लिखते ने, एक बाला प्रीतम जानते सन कि असी केवल दिल्ली जाना वा ते दिल्ली तो वापस नहीं आना। केवल दिल्ली जाने, दिल्ली तो वापस नहीं आना। श्री गुरु हर कृष्ण महाराज जी दिल्ली नूं तुरे, पंजोखरे तक संगतां वड्डी तादाद विच नाल आईआं। पिछों संगतां जिहड़ियां कीरतपुर आउंदियां ने उहनां नूं पता लगदा वी गुरु हर कृष्ण महाराज दिल्ली नूं जा रहे ने, ते संगतां मगर तुर पैंदियां सन। पंजोखरे दे नज़दीक आ के गुरु हर कृष्ण महाराज ने संगतां नूं तगीद कर दित्ती पी कुछ मुखी सिखां तो बिना साडे नाल कोई अगे दिल्ली नूं नहीं जाएगा। इत्थे ही जद बाला प्रीतम ने मुकाम कीता ते साखी करता लिखदे ने कि हजारां संगतां दा इकट्ठ है, गुरबाणी दे कीर्तन दे कथा दे प्रवाह चलदे ने। बाला प्रीतम तख्त असीन हुंदे ने, नुरानी चेहरा है, नुरानी नेत्र, संगतां वहीरां कत के आ के दर्शन कर दियां ने, ते बाला प्रीतम जी दी चर्चा घर घर दे विच होण लगी जदों दिल्ली नूं चले ने। रवायतक इतिहास है कि इत्थे दे रहण वाले एक पंडित नूं बड़ा गुमान सी, कोई विरला पंडित होएगा जिन्हों गुमान ना होए। मैं अक्सर वेख्या भी विद्वान गुमानी हो जाते हैं, जेड़ी ते विद्या इकट्ठी कीती हुए बंदे नूं गुमानी बना दिंदी है, जेड़ा ज्ञान इकट्ठा कीता होए वो गुमानी बनांदा है, ते जेड़ा ज्ञान हो जाए ना वो इंसान नूं परम निम्रतावान बना दिंदा। दो तरह का ज्ञान है, एक ज्ञान इकट्ठा करना, एक ज्ञान हो जाना। तुहाडा की ख्याल है कि बाबा कबीर जी ने, भगत कबीर जी ने ज्ञान इकट्ठा किया, ज्ञान होया सी,
बाबा नानक साहब ने ज्ञान इकट्ठा नहीं किया, ज्ञान होया। जिन्हां नूं ज्ञान होया वो परम निम्रतावान होए, ते जिन्हां ने ज्ञान इकट्ठा किया हंकारी हो गए। ये पंडित वो सी जिन्हें ज्ञान इकट्ठा किया। बाला प्रीतम के बारे सुन के ये व्यंग विच तंज कसद है। तो याद रखियो आ जिहड़ा ब्राह्मणवाद है ना, इन्हां दा मुढ तो ये ख्याल रहा कि बाबे नानक दे घर नूं नीवां किवें दिखाया जाए। वो पंडित लाल आखदा छोटी जी उम्र दे बाबे नानक दी गद्दी दे वारस बने ने, नाम ही हर कृष्ण रखिया है। कृष्ण दी गीता दे वो अर्थ कर सकते ने, ते अर्थ करन दा भी अपना गुमान हुंदा है। श्री गुरु हर कृष्ण महाराज नूं सिखां ने आके कहा कि इस इलाके दा महान विद्वान पंडित लाल चंद आप जी दी मुतलक ये कह रहे हैं, वो दी ये सोच है, वो चाहुंदा है कि आप जी गीता दे अर्थ करो। सतगुरु गुरु हर कृष्ण महाराज कहन लगे पंडित जी नूं कहो कि तुहानूं जी आया, अगर गीता दे अर्थ असीं कीते ते इहदी तसल्ली पूरी नहीं होएगी। इहदे मन दा ख्याल बनेगा भी बाबे नानक दी गद्दी दे वारस ने और इन्हां अंदर बाबे नानक साहब वाली जोत है। जिस बाबे नानक ने सब जगत नूं जितया, जिस बाबे नानक साहब जी ने कलाम राही शब्द राही सारिया नूं जितया, वो जोत इन्हां अंदर है। जे अर्थ कर दिते ते केड़ी वड्डी गल। सतगुरु कहन लगे पंडित जी नूं कहो कि सत्कारयोग जीओ, तुसी अपनी मन पसंद दा कोई इंसान लै आओ, रब दी बख्शिश होएगी, बाबे नानक साहब जी दी कृपा होएगी, तुहाडी मन पसंद दा आदमी ही गीता दे अर्थ करेगा। हुणे जद गुरु के कीर्तनीय कीर्तन कर रहे सी ना, ते उन्होंने एक पिछे बैठे गुरु के कीर्तनीय ने एक प्रमाण दिता, रब विच शक्ति जे कि खल मूर्ख ते पंडित करबो। जेड़े खल ने मूर्ख ने उजड़ ने अग्ञानी ने जिन्हां नूं किसे अखर दा भी बोध नहीं, जे परमात्मा चाहे ते उन्हां नूं विद्वान बना सकदा। जे परमात्मा चाहे खल मूर्ख ते पंडित करबो, पंडित ते मुगधारी। जे रब दी दृष्टि पुठी हो जाए ना, ते बड़े बड़े विद्वान भी मूर्ख बन जाते। रब कृपा करे ते अग्ञानियां नूं ज्ञानी। मैं कई बार इस साखी की आलोचना भी सुनी, ये किवें हो सकता है कि कोई गुंगा ते बहरा आदमी बोल सकता है। श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी की पावन बाणी के बचन ने कि परमात्मा चाहे ना शीहां बाजां चरगां कुईयां इन्ना खवाले कहा, परमात्मा चाहे ते बाज नूं कहा खवा सकता है, परमात्मा चाहे ते शेर नूं कहा खवा सकता है। ये कौन कह रहा? गुरु कह रहे हैं। जदों असीं गुरु जी का जीवन वेखदे हां ना, ते ध्यान रखना गुरु जी ने हर गल प्रैक्टिकल करके सानूं दसी। जे उन्होंने काम क्रोध लोभ मोह तो बचने की गल की तो पहला बच के दसिया, तो जे उन्होंने रब की शक्ति की गल की तो शक्ति की भी उन्हें प्रैक्टिकल व्याख्या करके दी। शायद मेरी गल नूं तुसी फॉलो कर रहे होवोगे। अगर गुरु दैवी गुणा की व्याख्या करता है अपने जीवन अंदर सत संतोख की,
असी कह लगे गुरु प्रतख ने, गुरु पूर्ण ने। ते जद गुरु रब्बी शक्ति की व्याख्या करता है तो फिर उसनू असी करामात कह दिंदे। केवल गुरु रब्बी शक्ति की व्याख्या करता है, जिवें बाकी बाणी की व्याख्या गुरु साहिबाना ने अपने जीवन विच्चों कीती, इवें रब्बी शक्तियां की व्याख्या भी गुरु साहिबाना ने अपने प्रैक्टिकल जीवन विच कीती। ते हुण उस पंडित ने जिहड़ा बाला प्रीतम नूं नीवां दिखाना चाहुंदा है पर साहिब फिर भी उहनूं सत्कार दे रहे ने, उहनें पिंड दा सब तो नखिद्ध जिहा आदमी हजूर बाला प्रीतम जी दे चरणां विच लिया के बिठा दिता। मैं कई बार सोचदा जिन्हां नूं रब ने नवाजना होवे ना उन्हां दी कलाई पकड़ के उन्हां नूं गुरु दे चरणां विच लै आउंदा है, ते जिन्हां नूं रब ने वगाड़ना होवे ना उन्हां दी कलाई पकड़ के गुरु तो दूर कर दिंदा है। इस दी कलाई रब जी ने पकड़ी है, ये इतिहासिक पुरश बनने। जद छज्जू नूं लिया के बिठाया ना ते पंडित लाल जी कोल बैठ गए, कहन लगा जी इहदे कोल कराओ अर्थ। ते सतगुरु दे कोल जिवें रवायतक इतिहास है छड़ी से, वो छड़ी महाराज दिल्ली तक नाल लै के आए। श्री गुरु हरकृष्ण महाराज ने करुणा करके कृपा करके जद छज्जू दे सिर ते छड़ी रखी, जेड़े अर्थ छज्जू कर रहा सी ओ ते कदी पंडित लाल दे दिमाग विच ही नहीं सी आए। जेड़े अर्थ गीता दे छज्जू कर रहा सी ओ तां जां कृष्ण करके गए होणगे जां छज्जू कर रहा। गीता नूं पढ़दा है, श्लोक पढ़दा है, अर्थ करदा है। विद्वान सज्जन भाई रघुबीर सिंह हुण ही बैठे ने मेरे वीर प्रचारक, बाबे नानक साहब जी दे जीवन दी घटना कि एक दिन मेहता जी बाहरों घर वल आ रहे सी पटवारी साहब, तो उन्होंने की वेख्या कि नानक ना हत्थां विच कागजां दा पुलंदा लिया, सामने छोटे छोटे बालक बैठे तो उन्होंने कुछ सुना रहे ने कागजा चो, जिवें कोई बुक्स होंदी है ना। तो जदों पटवारी साहब जी कोल आए ना कह लगे नानक फरजंद जी कागजा विच्चों पढ़ पढ़ के की सुना रहे हो? तो जिहड़े बालक सी बड़ी एकाग्रता नाल सुन रहे, कहन लगे पिता जी सत्कारयोग पिता जी मैं इन्हां नूं सप्त श्लोकी गीता दे अर्थ करके सुना रहा। कहन लगे मैनू भी सुना। पिता जी बैठ गए ते बाला प्रीतम गुरु नानक बाल अवस्था विच गीता दे अर्थ अपने पिता नूं करके सुनाते, ते जे बाबा नानक साहब जी बाल अवस्था विच गीता दे अर्थ करके सुना सकते ने ते की ओ जोत गुरु नानक साहब दी बाला प्रीतम विच नहीं? उस जोत दी करामात जदों कहन लगे सज्जू जी अर्थ कर रहे ने ते पंडित ने अपनी उंगल दंदां दे थले लली, हैरान हो गया, अखां विच्चों झड़ी लग गई। जदों गीता दे अर्थां दी संपूर्णता हुई ते पंडित लाल पुछदा बाला प्रीतम एक गल दसो, मैं सारी उम्र पढ़ पढ़ के गवा दित्ती पर मेरे जहन अंदर ते कदी ये अर्थ आए नहीं जो इन्हें कीते ने। सतगुरु ये इन्ना वड्डा विद्वान किवें बन गया, ये इन्ना सियाणा विद्वान किवें बन गया? ते श्री गुरु हरकृष्ण महाराज सच्ची सरकार जी रहमतां दे सागर सतगुरु
पंडित लाल नू कहन लगे, पंडित लाल जी हुण छज्जू केवल गीता दे नहीं दुनिया दे हर धर्म ग्रंथ दे अर्थ कर सकदा। तू कोई भी ग्रंथ लैके आ, छज्जू ओदे अर्थ करेगा, ये साडा छज्जू जी ओदे अर्थ करनगे। ते पंडित लाल पुछदा, बाबा ये होया किवें आ, ये करामात की वरती है? ते बाला प्रीतम गुरु हर कृष्ण साहब सच्ची सरकार जी कहन लगे, पंडित लाल तू गीता तक पहुंचिया वा, असी इनू ओथे पहुंचाता जिथों गीता आई है। तू गीता दे अखरां तक पहुंचिया वा, असी इनू ओथे पहुंचाता जिथों सब ग्रंथ आए ने। और अज भी सिखां दी मानत है, थोड़े दिन पिछे एक गुंगी बच्ची नू उत्थे बोलन दी दात प्राप्त हुई है। ए मत समझना भी गुरु किसे स्थान ते टिके ने ते अपनियां रहमतां भी नाल लै गए, उस अस्थान नू निवाज गए। ते जिहड़ा पंडित लाल सी ना, इहदे गल विच सी जनेऊ। इतिहासकर्ता लिखते, जनेऊ ला के तोड़ के सुट दिता, आखन लगा अज तो मैं केवल बाबा जी, केवल गुरु हर कृष्ण जी बाबे नानक दे दर दा कूकर। जनेऊ ला के सुट के केवल बाबे नानक साहब जी दे घर दा हो गया। ये तर्कवादी पंडित बाला प्रीतम गुरु हर कृष्ण महाराज जो इतों चलन लगे ना, तो मैं इतिहास पढ़िया कि बाला प्रीतम जी एक दिन सघासन तो उठ के ना, एक मिट्टी की ढेरी सी उहदे कोल बह गए, तो मिट्टी नूं इकट्ठिया करना शुरू कर दिता। जो मिट्टी की ढेरी वड्डी हो गई ना, एक सिख दे कोल तवुज सी, झंडा सी। बाला प्रीतम जी कहन लगे, इस मिट्टी दे ढेर दे विच इस झंडे नूं गड्ड दे। सिख ने झंडा गड्ड दिता। बाला प्रीतम ने उस मिट्टी दी ढेरी दियां परिक्रमा कीतियां, ते नाल एक हुक्म कीता भी जिन्हां नूं साडे दर्शन दी तांग है ना, दिल्ली बड़ी दूर है, वह इत्थे आउण जिथे असी झंडा गड्डिया, जिथे अज पंजोखरा साहब, इत्थे आके अपनियां पटावां अर्पण। जिहड़ा इत्थे आके इस अस्थान का दर्शन करेगा, उहनू बाला प्रीतम जी का दर्शन होएगा। श्री गुरु हर कृष्ण महाराज उस धरती नू निवाज के ते दिल्ली वाले तुहानू नवाजन लई पहुंचे, दिल्ली नू नवाजन लई पहुंचे। आखर जेड़ा अस्थान है गुरुद्वारा बंगला साहिब, इस अस्थान ते हजूर जी का मुकाम कराया गया। सबब कुदरत दा इहो जिहियां आफतां आउंदियां रहियां। गुरु अमरदास साहब वेले काल पिया, गुरु अर्जुन देव साहब दे वेले लाहौर विच काल पिया, मुरदिया नाल गलियां भर गईयां। बाला प्रीतम दे आमद नाल जदों हजूर इत्थे पहुंचे, ते दिल्ली विच चेचक दी बीमारी फैली। इतिहास ते होर भी बड़ा रोचक है, पर समा नहीं है। दिल्ली दे लोगां दी तन दी बीमारी सतगुरु जी ने अपने चरण छुहा के जल वरतौन दे नाल वरदान दिता, जेड़ा जेड़ा भी इहदी वरतों करेगा उहदे तन तों बीमारी मिट जाएगी। आखिर औरंगजेब नाल मुलाकात नहीं कीती और राणी दी परख कीती। आखिर बाला प्रीतम ने
ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਦਿੱਤੀ ਵੀ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਛੱਡਣ ਦਾ ਵਕਤ ਆ ਗਿਆ। ਸਰੀਰ ਛੱਡਣ ਦਾ ਵਕਤ ਹੁੰਦਾ, ਸਥਾਨ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਕਾਰਨ ਹੁੰਦਾ। ਬੰਦੇ ਦੀ ਮੌਤ ਦੇ ਤਿੰਨ ਨੇ ਕਾਰਨ, ਸਮਾਂ, ਸਥਾਨ ਤੇ ਕਾਰਨ। ਕਦੀ ਵੀ ਕਿਸੇ ਬਿਨਾਂ ਕਾਰਨ ਤੋਂ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਮਰਿਆ, ਕੋਈ ਕਾਰਨ ਹੋਏਗਾ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇਹ ਤਿੰਨੇ ਸਬੱਬ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਕਾਰਨ ਵੀ ਆ, ਸਥਾਨ ਆ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਜੀ ਦੇ ਤਨ 'ਤੇ, ਤਨ ਨੂੰ ਛੱਡਣ ਦਾ ਕਾਰਨ ਚੇਚਕ ਦਾ ਦਬਾਅ ਪਿਆ ਅਤੇ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਿਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸਾਡਾ ਡੇਰਾ ਬਾਹਰ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ। ਆ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਕਹਿ ਕੇ ਮੈਂ ਖਿਮਾ ਮੰਗਣ ਲੱਗਾ। ਬਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲੇ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਡੇਰਾ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਗਿਆਤ ਹੋਵੇ, ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਇੱਥੇ ਆਏ ਸਨ ਅਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਮਾਤਾ ਕਿਸ਼ਨ ਕੌਰ ਜੀ ਵੀ ਨਾਲ ਆਏ ਸਨ, ਦਾਦੀ ਜੀ ਨਾਲ ਆਏ ਸਨ। ਜਦੋਂ ਬਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਡੇਰਾ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ ਨਾ, ਤੰਬੂ ਲਾਇਆ ਗਿਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਸਿੰਘਾਸਨ ਵਿਛਾਇਆ ਗਿਆ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਲਟਾਇਆ ਗਿਆ ਕਿ ਪਿੱਛੇ ਗੋਲ ਤਕੀਏ ਰੱਖ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਅਤੇ ਚੇਚਕ ਦੇ ਕੁਝ ਦਾਗ ਹਜ਼ੂਰ ਜੀ ਦੇ ਤਨ 'ਤੇ ਸੀ, ਕੁਝ ਫਿੰਸੀਆਂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਿਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਤਨ ਦੀਆਂ ਫਿਸ ਚੁੱਕੀਆਂ ਸਨ, ਕੁਝ ਫਿਸਣ ਵਾਲੇ ਮੁਕਾਮ 'ਤੇ ਸਨ। ਜਦੋਂ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਤਾਂ ਮਾਤਾ ਕਿਸ਼ਨ ਕੌਰ ਜੀ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਗਿਆ, ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਹੱਥ ਪਕੜਿਆ ਅਤੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਬੇਟਾ ਗੁਰੂ ਹਰਿਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਪੁੱਤਰ ਜੀ, ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਤੁਸੀਂ ਚਲੇ ਜਾਣ ਦੀ ਤਗੀਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਹੁਕਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਇੱਕ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਪਿਤਾ ਜੀ ਨੇ ਘਰੋਂ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਅਜੇ ਉਮਰੀ ਕੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਜਾਣ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਲੈ ਲਿਆ ਇੰਨੀ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ। ਅਤੇ ਬਾਲਾ ਪ੍ਰੀਤਮ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮਾਂ, ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਬਚਨ ਨੇ ਕੇਵਲ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ, ਨੌਜਵਾਨ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕੇਵਲ ਨੌਜਵਾਨ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਕੇਵਲ ਬੱਚੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਮਾਂ, ਕਈ ਤਾਂ ਮਾਂ ਦੇ ਪੇਟ ਵਿੱਚ ਹੀ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਮਾਂ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਵਾਂ, ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਗੁਰੂ ਬੇਟਾ ਵਾਂ, ਤੂੰ ਪਹਿਲੀ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਆ ਮਾਂ ਜੋ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਹੱਥੀਂ ਤੋਰੇਗੀ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਦੁਨੀਆਂ 'ਤੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਹੱਥੀਂ ਤੋਰੇ ਨੇ। ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਨਵਾਜਦੇ ਹੋਏ ਬਾਲਾ ਪ੍ਰੀਤਮ ਜੀ ਜੋਤੀ ਜੋਤ ਸਮਾ ਗਏ। ਅੱਜ ਆਪ ਜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਗੁਰੂ ਹਰਿਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਆਗਮਨ ਪੁਰਬ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹੋ। ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਆਗਮਨ ਪੁਰਬ ਦੀਆਂ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈਆਂ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ, ਬਾਲਾ ਪ੍ਰੀਤਮ, ਆਪ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਹੋਈਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਖਿਮਾ ਕਰਨੀਆਂ ਜੀ, ਬੁਲਾਓ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।